गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज मैं आया हूँ इस नए लोकेशन पे बर्डिंग के लिए और मेरे साथ एक मेरा भाई है और एक हमारा छोटू सा डॉग भी है। तो एक नई लोकेशन आज हमने एक्सप्लोर करी है, देखते हैं कुछ मिलती हैं बर्डिंग के शॉट। बर्ड्स तो काफ़ी घूम रही है बट अभी दूर दूर भाग रही है। लेट्स सी, देखते हैं अभी। जब तक के लिए आप करो एंजॉय नज़ारों को, नज़ारे दिखाते हैं आपको कुछ। दो मोर नाचते हुए दिखे मुझे, काफ़ी दूर है उस तरफ। तो आई तो है बट इतनी अच्छी नहीं आई, काफ़ी दूर है और लेंस थोड़ा छोटा है। ट्राई करते हैं अभी और कुछ शॉट्स लेने की। काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं हम यहाँ पर और काफ़ी बहुत बढ़िया देखो प्लेस है। काफ़ी बर्ड्स हैं यहाँ पर, इंडियन रोलर भी है, किंगफिशर भी है, बहुत सारी है। और फिर एनिमल का मूवमेंट भी है यहाँ पर, जैसे डियर वगैरह का। तो अभी देखते हैं, डियर तो अभी दिखे नहीं हमें, बट दिखे थे पहले। चलिए फिर चलते हैं, अभी टाइम कुछ ज़्यादा ही हो गया है और कुछ शॉट्स मिले हैं, दिखाते हैं आपको भी फ़ोटो। तब तक आप बने रहिए और अगर अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं आपसे इसी तरह की कुछ नई वीडियो पे। बर्डिंग के लिए आप फॉलो कर सकते हो